ज्वाइनिंग अ टीयर 2 टीयर 3 कॉलेजेस, हाउ यू कैन गेट बेस्ट आउट ऑफ योर एमबीए। आपका परसेंटाइल कैट में बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं रहा, यू आर नॉट एबल टू मेक इट टू टीयर 1 कॉलेजेस, बट टीयर 2 टीयर 3 कॉलेजेस से हाउ यू कैन कैपिटलाइज बेस्ट आउट ऑफ इट। अभी रिसेंटली मैंने एक पॉडकास्ट भी लिया था, उस पॉडकास्ट में भी स्टूडेंट का यही कहना था कि आप किसी भी कॉलेज में जाते हो तो वहाँ पे हर कैटेगरी के स्टूडेंट्स मिलेंगे। कुछ ऐसे स्टूडेंट्स जो बहुत फोकस्ड है व्हेन इट कम्स टू देयर करियर, तो वो इन्जॉय करने के टाइम अपनी स्किल्स को कहीं ना कहीं इन्हांस कर रहे होंगे, क्योंकि बहुत हैक्टिक शेड्यूल होता है। दूसरा जो सजेशन उस स्टूडेंट ने दिया इज रीच आउट टू योर मेंटोर्स। इसमें सबसे बेस्ट है रीचिंग आउट टू योर सीनियर्स जो आपके कॉलेज में ही हैं, सेकेंड ईयर में ही हैं, क्योंकि उनको पता है कि आपके कॉलेज में किस तरीके की कंपनीज आती हैं, किस तरीके के रोल्स आते हैं, और आप उनको कहीं ना कहीं कैसे कैपिटलाइज कर सकते हो। थर्ड, इंप्रूव योर कम्युनिकेशन स्किल्स, दैट इज द बेस्ट की। इफ यू वांट टू गेट अ गुड प्लेसमेंट, कॉम्स इज द वन थिंग विच यू नीड टू रियली वर्क ऑन, राइट। उसके साथ साथ अपनी प्रोफाइल को एनहांस करिए, भले वो सर्टिफिकेशन हो, भले वो बीइंग इनटू क्लब्स एंड कमिटीज हो, भले वो इन पार्टिसिपेटिंग इनटू केस स्टडी कंपटीशन हो, ताकि when you sit for the placements you know that you have done a number of things and you will be able to speak it out, and that's how you will be able to capitalize best out of your MBA. So do share this video with your friends, और ऐसी वीडियोस के लिए फॉलो for more.